तो गाइस मैं आज देखा घर में कूलर पड़ा हुआ था और गर्मी बहुत हो रही थी यहाँ। तो आज उसको निकाल के देखा हूँ तो पूरा चूहा बर्बाद कर दिया है। तो उसको मैं ठीक करने जा रहा हूँ। चलो ठीक करके दिखाता हूँ। पहले इसको दिखाता हूँ कि किस हाल में है, उसके बाद फिर चला के आपको दिखा। ये देखिए, ये हाल में है। ये खोला है, मैं अभी इसको खोल के अभी रिपेयरिंग करूँगा। देखिए हाल, चूहा पूरा ख़राब कर दी इस तरीके से। अभी मैं इसको देखूँगा मोटर वोटर, उसके बाद बना के इसको दिखाऊँगा आपको चला के। देखिए गर्मी बहुत हो रही है ना, तो उसको सही करके आपको कंप्लीट करके दिखाऊँगा। मेरे साथ बने रहे इस वीडियो में और लाइक फॉलो दबा के करते रहिए।